क्या बन रहा है ये? ऑमलेट। ऑमलेट अच्छी तरह। 2 ऑमलेट का, 1 अंडे का है, 2 है? 2 अंडे का। 2 अंडे का। तो ज़रा थोड़ा चीज़ भी डालना, मेरे को चीज़ भी चाहिए। थोड़ा लाल मिर्ची। लाल मिर्ची। तीखा मिर्ची। हाँ, मिर्ची। इसके साथ मेरे को ब्रेड टोस्ट भी चाहिए। हाँ? ऑमलेट थाली में निकालो। ब्रेड, अरे ऑमलेट में और ब्रेड में सब एक साथ अच्छा लगता है। अच्छा। वो खिचड़ी ऑमलेट है कि ऑमलेट है? नहीं, ऑमलेट और पराठा। ऑमलेट है पराठा? अरे ब्रेड था ना। पराठा। पराठा अच्छा। हो गया हो गया। अरे वो साला जन भूल के काला हो गया होगा। निकालो, प्लेट में निकालो। ये नाम है दादी। अलग कचरा टाकला टाकते। हाँ, अब तुम। कुछ नहीं, अब ये मैंने करते हैं। हाँ अब ये अच्छा है। अच्छा अब है। इसमें प्लेट में मिक्स कर देते। क्या मिक्स करें, ऑमलेट और पराठा? हो गया। ये डिश, खाना आ गया। ये डिश का नाम क्या है? प्लेट। प्लेट? प्लेट ऑमलेट? नहीं, तो खाली ऑमलेट। ओके, थैंक यू। सब कुछ डाला है। सब कुछ डाला है।